अरे दोस्तों, घबराइए नहीं, ये मुझे हिचकी नहीं हुई है। आज का टॉपिक है हमारा हिचकी, जिसके बारे में बताऊंगा क्यों होती है, इसके उपाय क्या हैं और इसके लक्षण क्या है। जब भी हमारे चेस्ट और एब्डोमेन को पृथक करने वाली मसल, जिसको डायफ्राम कहते हैं, अगर इसमें कोई इरिटेशन या मूवमेंट होता है तो हिचकी पैदा होती है। जब भी डायफ्राम में स्पाज्म होता है तो यह स्वर कंठ को क्लोज करता है, जिसके कारण हिक करके साउंड आता है, जिसको हिचकी बोला जाता है। कुछ लोगों में तो ये कुछ ही मिनट के लिए होती है और अपने आप सही भी हो जाती है, लेकिन अगर कुछ ज़्यादा समय के लिए रहती है, 1 दिन 2 दिन या इससे ज़्यादा दिनों के लिए, तो आपको अपने चिकित्सक से परामर्श जरूर लेना है। आइए अब इसके कारण जान लेते हैं। पहला कारण है ज़्यादा अमाउंट में खाना खाना, दूसरा है अल्कोहल पीना, तीसरा कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लेना, चौथा सडन एक्साइटमेंट या इमोशनल स्ट्रेस, 5वें नंबर पे आता है सडन कोई टेम्परेचर या वेदर में चेंज हुआ है तो भी ये हो सकता है, च्युइंगम खाते वक्त या स्मोकिंग करते वक्त भी हो सकता है, या फिर कोई डिसीज ऐसी चल रही है जो डायफ्राम को इरिटेट कर रही है, जिसके कारण हिचकी हो रही है। लक्षणों की अगर बात करें तो डायफ्राम के अंदर जो अनकंट्रोल्ड स्पाज्म होता है, उसके कारण छाती, पेट या गले में कसावट सा लग सकता है। दोस्तों, अगर इन उपायों से आपकी हिचकी बंद नहीं होती है, 24 घंटे से ज़्यादा आपको हिचकी चलती है, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर की परामर्श जरूर लें, क्योंकि यह कोई बड़ी बीमारी का कारण भी हो सकता है। ऑफिस या घर में उपाय क्या करें? पहला उपाय आता है, आपको पेपर बैग के अंदर सांस छोड़नी है, सांस लेनी है, सांस छोड़नी है, सांस लेनी है। दूसरा, होल्डिंग योर ब्रीथ, आपको 3 से 4 सेकंड के लिए सांस लेनी है, होल्ड करना है और फिर धीरे धीरे छोड़ना है। यह प्रक्रिया 10 से 12 बार दिन में 4 से 5 बार करें। लास्ट आता है कोल्ड वाटर का सिप लेना है या गरारे करने हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आप जानना चाहते हैं कि आप सही तरीके से हाथ धोते हैं या नहीं, तो इस वीडियो को जरूर देखें। आप यह वीडियो अपने खास व्यक्ति को जरूर शेयर करें। फिर मिलेंगे दोस्तों किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक नमस्कार, बाय बाय।